अस्सलाम वालेकुम। आज की इफ्तार पार्टी जो है ये होटल में थी, रोटाना में। ये उलैया के सेंटर में है। ये उलैया है, उलैया के बिल्कुल जो है सेंटर सिटी में है। ये रहा था देखो किंगडम टावर। तो इंशाल्लाह अब जाएंगे अपन, एक्सप्लोर करेंगे यहाँ की इफ्तार पार्टी कैसी होती। तो आइए मेरे साथ चलिए। ये एंट्रेंस है इसका अंदर। चलो आप लोग चलो बेटा। ये एंट्रेंस है। और हाय सलाम। या ओके, थैंक यू थैंक यू। आगे है शायद, थर्ड फ्लोर पे है। अस्सलाम वालेकुम। हुआ वे, थैंक यू। राइट में अस्सलाम वालेकुम। अच्छा यहाँ पर है, रूप पे है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। शॉर्ट कर दिए ना, शॉर्ट कर दिए बोलो ना। छोटी जगह दिख रही बोलो। ये टेबल्स है सर। आगे और अच्छे अपनी बात सलाद। चलो बिस्मिल्लाह करो, अल्लाह हो रही। बिस्मिल्लाह। इफ्तार हो गया सब पब्लिक का। रूप पे अच्छा दिख रहा है और रिसेप्शन पे है। अस्सलाम वालेकुम। सोया सॉस डालते उसमें, पूरा उसमें सोया सॉस है। पूरे अरबी आइटम नामों के साथ कायम है। इसका है डोगरों की नहीं एकदम वो ना। अभी लाइट देखेंगे क्या है। चीज़ है वो सकना। ये क्या है? ये क्या है कि क्या है? पालक की भाजी के साथ दिख रहा हमारी भाजी। इसमें क्या है? खत्म हो गया पानी है उसमें खा ले। यहाँ इस सारी के चीज़ स्नैक्स है, समोसा है। वो ना तुम खा लेते हो रख दो।
ये चिकन क्या है वो? दलिया ओट्स का ये स्टिंग ड्रम्स ये मुझे दो हाँ दोनों खाने के वो उसमें एक गोश्त नहीं था। मंदी है ये क्या है, रोटी के साथ ले सकते हैं रोटी नहीं है। वहाँ है उधर हाँ मसाला चावल डाल लेते प्याज के साथ है। बस अच्छी थी अरे सुबह पूरी पापड़ बन गए मलेरिया सलाद ऐसा ये हाँ सलाद दे पत्ते हैं ना यहाँ पे है। ये वाला सलाद लेना आपको। ये अपन खाते ना क्या है वो पत्ते का नाम सबसे के साथ ये डालते पत्ते सलाद खट्टा मिठा है वहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम। तो अल्हम्दुलिल्लाह हो गए भाई इफ्तार पार्टी निकल रहे हैं अब हम। अच्छी रही माशाल्लाह अच्छा एक्सपीरियंस रहा अल्हम्दुलिल्लाह। ये होटल थी। अगर आप लोग जो है ना फिर लाइक करो वीडियोस को और पसंद आए तो बोलो और एक इफ्तार पार्टी है वहाँ की भी मैं इंशाल्लाह दूँगा इंशाल्लाह। चलिए फिर मिलते हैं अल्लाह हाफिज़।